हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्पाइस ऑफ फ्लेवर्स। सर्दियों में हम अक्सर कफ, खांसी, गले की खराश और ज़ुकाम से जूझते हैं। तो इनसे राहत पाने के लिए आज हम सिर्फ दो चीज़ों से बनाएंगे कफ सिरप। ये दो चीज़ें हमारे किचन में आसानी से मिल जाती हैं और वो है अदरक और शहद। अदरक और शहद को हमारे आयुर्वेद में संजीवनी बूटी की तरह माना जाता है। अदरक और शहद कफ, खांसी और ज़ुकाम को ठीक करने में तो मदद करते ही हैं, पर ये हमारे चेहरे, बालों और पेट की समस्याओं के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। तो चलिए बनाते हैं होममेड कफ सिरप। सबसे पहले अदरक को धोकर, छीलकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट दें और फिर मिक्सर में थोड़ा पानी डालकर इन टुकड़ों को पीस लें। अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी और डाल लें और अच्छी तरह से पीस लें। अब इस अदरक की पेस्ट को एक छन्नी में छानकर इसका रस निकाल लें। ध्यान रहे, आप जब भी ये कफ सिरप बनाएं, हर बार आपको ताज़ी अदरक पीसकर ही इसकी रस निकालनी है। अदरक के इस्तेमाल से सर्दी, खांसी, कफ, माइग्रेन, कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीज़ और वेट लॉस जैसी कई बीमारियों में मदद मिलती है। इसलिए हमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा रोज़ खाना चाहिए। ये देखिए, हमें इस तरह से अच्छी तरह से रस निकालनी है। अदरक की रस बनकर तैयार है। अब इस रस में हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच शहद। अब इन दोनों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। यहाँ मैंने सिर्फ 10-12 अदरक के छोटे टुकड़े लिए हैं, जिससे 3 से 4 लोगों के लिए ये कफ सिरप बनकर तैयार है। बस दिन में 2 बार 3-3 चम्मच 1 हफ्ते तक पिएं और कफ, खांसी और ज़ुकाम से छुटकारा पाएं। तो देखिए, हम सिर्फ इन दो घर की चीज़ों से ही घर पर ही सर्दी खांसी का इलाज कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें।